आचारे रामचन सुक्ल ने सिव सिंग सेंगर, जार्ज ग्रियर्शन तथा मिस्र बंधों की इतिहाश को कवि वृत्त संग्रह संग्या से अभित किया है आचारे सुक्ल ने लिखा है जबकि प्रतेक देश का साहित वहां की जन्ता की चित बृत्ती का संचित प्रतिविंब होता है तब यहां निश्चित है कि जन्ता की चित बृत्ती के परिवर्तन के साथ साहित के स्वरूप में भी परिवर्तन होता चला जाता है आज इसे अंत तक इन्हीं चित्वृत्तियों की परंपरा को परकते हुए शाहित्य परंपरा के साथ उनका सामंजस से दिखाना ही शाहित्य का इतिहास कालाता है जनता की चित बृती बहुत कुछ राजनितिक, सामाजिक, सामप्रदाइक तथाधार्मिक परिस्थिती के अनुसार होती है दोस्तों यह लाइन बहुत ही महत्पूर है इसलिए आप इसे पूरा याद कर लिजी सरवप्रथम आचार सुकल ने साहित्य तिहास को आलोचना से प्रिथक किया तथा अपने विकासवादी एवं वैग्यानिक द्रिष्टी कोण का परिचय दिया आचार सुकल ने साहित्ति इतिहास के प्रत एक निश्चित वा सुइस्पष्ट द्रिष्टिकोन का परिचय देते हुए युगीन परिस्थितियों के संदर्व में विकास क्रम की ब्याख्या करने का प्रयास किया आचारे सुक्ल ने काल विभाजन के अंतरगत हिंदी साहित के 900 वर्षों के इतिहास को चार सुइस्पष्ट काल खंडों में विभक्त किया है सुक्ल जीने भक्ति काल को चार भागों या शाखाऊं में बाट कर उसे सरवपर्थम सुधध दार्शने क्यों धार्मिक आधार पर प्रतिष्टित किया है जो की इसका विभाजन इस प्रकार है भक्ति का जिसमें दो साखाय हुई हैं निर्बुर्धारा और सगुर्धारा और निर्बुर्धारा में ग्याना स्रेश शाखा और प्रेमा स्रेश शाखा और वहें सगुर्धारा में राम भक्ति साखा और कृष्ण भक्ति साखा राम चंद्र सुक्ल ने अपने इतिहास में पहली वार कभियों और शाहित्यकारों के जीवनचरी संबंधी इत्पृत्ती के स्थान पर उनकी रचनाओं के शाहित्तिक मुल्यांकन को प्रमुकता दी एडविन ग्रिप्स महोदय ने सन 1917 में अंग्रेजी भाषा में इसकेच आफ हिंदी लिटरेचर नाम से हिंदी साहित्यका एक संचिप्त इतिहास गरंथ लिखा इन्होंने हिंदी साहित्यके इतिहास के पांच विभाग किये हैं सन 1920 इसवी में F.E.K. ने अंग्रेजी भाषा में A History of Hindi Literature नाम से एक इतिहास गरंथ लिखा तजकीराई शुराई हिंदी 1848 इसवी में इतिहास गरंथ मौलवी करेमुद दीन द्वारा लिखा गया इसमें कुलकवियो की संख्या 1004 है जिसमें हिंदी के 62 कभी है इस गरंथ में प्रत्थम बार काल करम का ध्यान रखा गया है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में जय हिंद